व्हाट्स गोइंग ऑन गाइस, वेलकम बैक टू द वीडियो। इस वीडियो में मैं मेरा पहला पीसी बिल्ड करने वाला हूँ। आई होप कि सब अच्छा चले जाए। और इस वीडियो में मैं आपको मेरा बिल्डिंग प्रोसेस दिखाने वाला हूँ, प्लस आप लोगों को सब कंपोनेंट्स बताऊँगा कि मैंने कौन से सिलेक्ट किए हैं। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो गाइस आप देख सकते हो फाइनली मेरा सेटअप कुछ ऐसा दिख रहा है। बहुत अच्छी केबल मैनेजमेंट तो है नहीं, बट मुझे जितना आता था मैंने फुल अपना ट्राई किया और ऐसा कुछ सेटअप बना है। तो होप यू एंजॉय द वीडियो गाइस। अच्छी लगी तो लाइक एंड सब्सक्राइब भी कर देना। बाय।